हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। फ्रेंड्स, एक रिक्वेस्ट आई थी कि इसकी पल्सर 135 की इंजन टाइमिंग पे एक वीडियो बनाना है, तो आज इस वीडियो को मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि ये टाइमिंग को मिलाने की ज़रूरत क्यों पड़ती है। एक तो टैबलेट जब आप सेट कर रहे हैं तब हमें टाइमिंग मिलाने की ज़रूरत पड़ती है, और या फिर आप टाइमिंग चेन या सिलेंडर हेड अगर आपने ओपन किया है तब आपको ये टाइमिंग मिलानी पड़ती है, ताकि जो इसका वाल्व्स हैं वो उसके पिस्टन से न टकरा जाएं। टॉप डेड सेंटर पे जब पिस्टन रहता है तो वाल्व हमारे जो हैं वो कंप्लीट क्लोज़ हो जाने चाहिए, ठीक है। नहीं तो क्या होता है कि वाल्व तो टेढ़े हो जाते हैं, उसके साथ साथ पिस्टन फूट जाता है, कहें कि जो कनेक्टिंग रॉड होती है उसमें प्रॉब्लम आ जाती है, वाल्व गाइड्स ख़राब हो जाती हैं, वाल्व सीट तक में प्रॉब्लम आ जाती है, ठीक है। तो इस टाइमिंग का मिलाया जाना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूँ टाइमिंग मिलाना टैपेट के लिए। जैसे आप सिर्फ टैपेट अगर एडजस्ट कर रहे हैं तो आप टाइमिंग इसकी कैसे मिलाएंगे, ये मैं आप इस वीडियो में बताता हूँ। तो सबसे पहले अगर आप केवल टैपेट एडजस्ट कर रहे हैं तो आपको क्या करना है, ये जैसे आप स्प्रोकेट देख रहे हैं तो इसमें देखिए यहाँ पर टी मार्क होता है। अब इसमें आप देखिए टी मार्क यहाँ पर कहीं पर भी नहीं दिखाई दे रहा, तो हमें क्या करना है, इसको टी मार्क पे लेके आना, टी मार्क इसके टॉप पे लेके आना है, ठीक है। तो आप कैसे ला सकते हैं, या तो आप किक का यूज़ कीजिए, और या फिर आपका पास दूसरा तरीका क्या है, इसमें गियर आप डाल दीजिए और गियर डाल के पीछे वाला जो पहिया है वो आपको घुमाना है। लेकिन अगर आप गियर डाल के पीछे वाला पहिया घुमा रहे हैं तो आपको क्या करना है, स्पार्क प्लग जो है ये निकाल देना है। लेकिन अगर आप केवल किक का यूज़ कर रहे हैं तो आपको स्पार्क प्लग नहीं निकालना है। तो देखिए मैं किक का यूज़ करके इसको टी पे लेके आता हूँ, टॉप पे। देखिए ये देखिए ये स्प्रोकेट घूम रहा है, ये देखिए ये यहाँ पे आ गया टी। अब देखिए हल्के हल्के बस इसको किक मारनी है, इस तरीके से बहुत हल्के हल्के। ये देखिए टी मार्क आ गया बिल्कुल, ये देखिए बिल्कुल बराबर पे आ गया है, बिल्कुल बराबर पे। ये जो हमारा हेड है, ये हेड ऐसे ऐसे है जा रहा है, तो ये जो है बिल्कुल इसके पैरेलल हमें रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ये जो टैपेट है ये लूज़ हो गई। टीडीसी जो है, पिस्टन जो है टॉप पे दो बार आता है, जैसे एक एग्जॉस्ट स्ट्रोक में आता है और एक कंप्रेशन स्ट्रोक में आता है। तो हमेशा आपको पिस्टन जो है वो टीडीसी पे कंप्रेशन स्ट्रोक में आपको सेट करना है। तो उसमें आप देखेंगे कि ये जो रॉकर आर्म है, जब भी आप इसे घुमाएंगे तो ये जो रॉकर आर्म है ये मूव नहीं करेगी, बिल्कुल फ्री रहेगी रॉकर आर्म, ठीक है। तो इस चीज़ पे आपको पिस्टन सेट करना है यहाँ पे। और अब आपको टैपेट एडजस्ट करनी है। तो टैपेट एडजस्ट करने के लिए केवल आपके इस स्प्रोकेट को देखना है। मतलब आपको कोई भी टीडीसी जो है मैग्नेट की तरफ से आपको कुछ भी चेक करने की ज़रूरत नहीं है, केवल आपको स्प्रोकेट देख के ही टैपेट सेट करनी है। तो ये बात हो गई टैपेट्स की, कि हमें टैपेट जब भी सेट कर रहे हैं तो केवल स्प्रोकेट को चेक करना है, ठीक है। लेकिन अब आते हैं कंडीशन नंबर 2 पे। तो कंडीशन नंबर 2 क्या है कि हमें टाइमिंग चेन इसमें चेंज करनी है, ठीक है। या फिर सिलेंडर हेड हमने ओपन किया है, तो उसके लिए फिर हमें क्या करना पड़ेगा, ये जो टीडीसी फाइंडर कैप आप देख रहे हैं इसे आपको ओपन करना पड़ेगा कंपलसरी, ठीक है। तो मैं इसको ओपन करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। तो गाइज़ मैंने ये टीडीसी फाइंडर कैप खोल दी। ये काफ़ी टाइट होती है, इसको केवल हैंड टाइट करना चाहिए, ठीक है। ये इतनी आसानी से खुलती नहीं है, ठीक है। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ कि आपको क्या चीज़ इसमें देखनी है। तो गाइज़ आप देख पा रहे हैं कि ये जो मैग्नेट के ऊपर एक आप देख रहे हैं एक लाइन बनी हुई है, ये लाइन। तो ये लाइन जो है इस पॉइंट के बिल्कुल सामने पे होनी चाहिए मैग्नेट में, देख रहे हैं, फोकस, ठीक है। इसके बिल्कुल सामने पे ये लाइन होनी चाहिए, इससे पता चल जाएगा आपको कि ये जो पिस्टन है वो बिल्कुल टॉप पे है, इस पॉइंट से, ठीक है। अब गाइज इसमें एक ट्विस्ट आता है, कई बार ऐसा होता है कि ये जो टीडीसी फाइंडर कैप है ये ख़राब हो जाती है, इसमें ये जो अंदर हेड है ये हेड स्लिप कर जाता है। मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ था, जब फर्स्ट टाइम इसका ओपन किया था ये मैंने टीडीसी फाइंडर कैप, तो उसका हेड जो है स्लिप कर गया था। तो ऐसी कंडीशन में आप कैसे टाइमिंग इसकी पता करेंगे, तो देखिए दो तरीके, या तो आप देखिए ये स्पार्क प्लग ओपन कर दीजिए, और या फिर आप इसका मैग्नेट कवर ओपन कर दीजिए। बहुत से लोग क्या करेंगे, इसका मैग्नेट कवर ओपन करने की कोशिश करेंगे, जो कि मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, क्योंकि जो मेरे व्यूअर्स हैं, बहुत से व्यूअर्स ऐसे होंगे जिनको इसके बारे में ज़्यादा एक्सपीरियंस होगा नहीं, तो वो लोग मैग्नेट कवर अगर ओपन कर देंगे तो उसको लगाना जो है वो काफ़ी ट्रिकी होता है, वो इतनी आसानी से लगता नहीं है। इसमें यहाँ पे एक गियर लगा होता है इस जगह पे,
एक गियर लगा होता है, वो गियर जो है प्रॉब्लम करता है, तो उसको जो है एडजस्टमेंट करना पड़ता है उस गियर का, तब जाके ये मैग्नेट कवर लगता है। तो आपको क्या करना है, सिर्फ आपको ये स्पार्क प्लग ओपन करना है। अब मैं इस स्पार्क प्लग को ओपन करता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ कि आप कैसे इसकी टाइमिंग सेट कर सकते हैं। तो गाइज़ मैंने इसका स्पार्क प्लग ओपन कर दिया और आप देख सकते हैं अंदर की तरफ आपको एक ब्राउन कलर का आइटम दिखाई दे रहा है। ये एक्चुअली में पिस्टन है, पिस्टन के ऊपर ब्राउन कार्बन जम गया है, तो इसकी वजह से ये ब्राउन दिखाई दे रहा है। अब मैं क्या करूँगा, इसको कैसे टाइमिंग पे आपको लेके आना है। आपको क्या करना है, अपनी बाइक में 5वां गियर डालना है, ठीक है। 5वां गियर डाल के पहिया पीछे वाला घुमाना है, तो आप देखेंगे ये पिस्टन ऊपर नीचे होगा। अब मैं इसको पहिया घुमा रहा हूँ तो देखिएगा, ये देखिए ये पिस्टन नीचे पहुँच गया और आपको अब इसकी सिलेंडर वॉल दिखाई दे रही है। ये देख रहे हैं, सिलेंडर वॉल दिखाई दे रही है। तो इस तरीके से आप जो है ये पिस्टन को ऊपर टॉप डेड सेंटर पर ला सकते हैं, केवल स्पार्क प्लग खोल के आप ये पता कर सकते हैं, ठीक है। मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ इसलिए मुझे दिक्कत हो रही है, लेकिन आप जो है अपने आप से काम करोगे तो आपको ये बहुत आसान लगेगा, ज़्यादा टफ नहीं लगेगा, ठीक है। और ये कंडीशन भी तभी अप्लाई होती है जब जो TDC फाइंडर कैप है ये ख़राब हो गई है, तभी आपको ये चीज़ें देखनी है, इस तरीके से चेक करना है, नहीं तो आपको इसको कभी इस तरीके से खोलने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है गाइस। तो इस तरीके से आप अपनी बाइक में टाइमिंग सेट कर सकते हैं इंजन की, और इंजन आपका अच्छा चलेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी इसमें। गाइस अब कुछ बातें मैं आपको एक्स्ट्रा बता रहा हूँ जो कि जल्दी कोई बताएगा नहीं आपको। कई बार आपने देखा है कि कई मैकेनिक जो है वो क्या करते हैं कि 6 नंबर की एलन की इसमें लगाते हैं और उससे जो है टाइमिंग सेट करते हैं। तो ये बहुत ही गलत तरीका है। इससे क्या होगा, टाइमिंग चेन बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगी, बहुत जल्दी टाइमिंग चेन स्ट्रेच हो जाएगी, क्योंकि टाइमिंग चेन के ऊपर ज़्यादा लोड पड़ता ही नहीं है, केवल ये कैमशाफ्ट को ड्राइव करती है ये टाइमिंग चेन। और आप ऐसा करके क्या कर रहे हैं, टाइमिंग चेन के ऊपर पूरा कंप्लीट इंजन का लोड डाल रहे हैं। तो इससे क्या होगा, टाइमिंग चेन हल्की सी स्ट्रेच हो जाएगी और फिर धीरे धीरे इसमें जल्दी आवाज़ पैदा हो जाएगी टाइमिंग चेन में। सो गाइज़ आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा टाइमिंग से रिलेटेड। तो गाइज़ इसी के साथ थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।